देखिए कितना साउंड कम है दोस्तों, आ रहा है यहाँ पे भी, पर साउंड बिल्कुल कम है और यहाँ पे तो बिल्कुल ही नहीं है। जय किशोर शर्मा और आप देख रहे हैं ऑडियो बोडॉल यूट्यूब चैनल। हमारे चैनल पर दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम विदाउट स्टैंड का रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, इसलिए थोड़ा वीडियो मेरा इधर उधर घिसक सकता है, इसलिए माफ़ी चाहूँगा। ठीक है दोस्तों ये हमारा होम थिएटर है, कुछ इस तरीके का इसका फंक्शन है, देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये टारगेट कंपनी का है, यहाँ पर इसका लोगो है, देख सकते हैं। इसका हालत कुछ इस तरीके से है। कस्टमर का कहना है दोस्तों कि इसमें 5 आउटपुट है हमारे टावर पे, तो 5 आउटपुट पूरा नहीं चल रहा है। ठीक है, तो मैं इस छोटा स्पीकर हमारे पास है, इस स्पीकर के जरिए मैं आपको सुनाने का प्रयास करेंगे। तो ये दोस्तों यहाँ जो आप देख रहे हैं ये हमारा करोके म्यूजिक सिस्टम है, जिसका वीडियो आप हमारे चैनल पर देखे होइएगा। अगर नहीं देखे होइएगा दोस्तों, जिसका वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगा। अगर फिर भी ना मिले आपको वीडियो, तो दोस्तों मैं आपको एक दूसरा वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट जरूर कीजिएगा इसके ऊपर। ठीक है, ये हमारा करोके है, इसमें आपका इस फंक्शन क्या है, माइक डबल माइक है, फीमेल और फीमेल दोनों है। ठीक है, और यहाँ पर डिले इको और वॉल्यूम यहाँ पर है इको का, और यहाँ पर दोस्तों यह माइक का वॉल्यूम है, म्यूजिक का वॉल्यूम है। ये 4 वॉल्यूम यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच दिया हुआ है और इसमें LED दिखाया गया है, जो इसमें करंट आने के बाद में इंडिकेट करता है कि इसमें करंट आया या नहीं आया। ठीक है, और इसके अंदर ही ब्लूटूथ इनबिल्ट है। ठीक है, तो इस तरीके का ही हमारा ये बनाया हुआ है करोके म्यूजिक बोर्ड है। तो इसका फ़ायदा क्या है दोस्तों, इस होम थिएटर में दोस्तों यहाँ पे हमको इसमें ब्लूटूथ नहीं है, तो हमको इसको टेस्ट करना है। तो हमारे पास में कोई दूसरा हमारा लीड नहीं है जिससे हम इसको यहाँ पर टेस्ट कर पाएँ। तो इसी का आउटपुट जो है दोस्तों हमने ले करके यहाँ इसमें इनपुट दिया है। ठीक है, जिससे कि हमारा ये ब्लूटूथ सिस्टम का काम कर रहा है अभी ये। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इसका साउंड टेस्ट करके दिखाते हैं, इसमें कौन कौन सा नहीं बज रहा है वो मैं दिखाऊंगा आपको। मैं इसमें दोस्तों थोड़ा सा भी कहीं से भी इसमें हमारा नॉइज़ तो आ नहीं रहा है। एक ही स्पीकर से मैं इसको टेस्ट करूँगा। यहाँ से 5 आउटपुट है, आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे 5 आउटपुट है। एक में लीड मेरा लगा हुआ है, बाकी का 4 खाली है। तो इसमें देखिए आपको मैं कैसे टेस्ट करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो वीडियो थोड़ा मेरे दोस्तों ऐसे हिल रहा है, चलिए मैं इसको भी ब्लूटूथ से कनेक्ट करके रखा हूँ ताकि आपको वीडियो बड़ा ना बने और मेरा वीडियो भी लगातार आएगा दोस्तों। ठीक है, इस वाले में लगाएंगे तो यहाँ पे चल रहा है म्यूजिक। मैं अब काम करता हूँ, सब ऊपर को हटा देता हूँ, तब वो पूरा क्लियर मालूम होगा। और दोस्तों इसमें कहना है कस्टमर का कि इसमें दोस्तों ये साउंड भी बहुत कम आता है। ठीक है, तो इसका रीज़न क्या है, इसको मैं पूरा आपको अगले वीडियो में इसका मैं बताऊँगा। फिलहाल मैं आपको टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर भी नहीं आ रहा है आउटपुट। ठीक है, और इसमें देखता हूँ, इसमें आ रहा है। थोड़ा मैं साउंड को बढ़ा देता हूँ क्योंकि मेरा सब ऊपर को हटा दिया हूँ, सिर्फ टावर का स्पीकर लगा है। यहाँ पे चल रहा है और यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है। और यहाँ पे देखिए कितना साउंड कम है दोस्तों, आ रहा है यहाँ पे भी, पर साउंड बिल्कुल कम है। और यहाँ पे तो बिल्कुल ही नहीं है, सेंटर पे बिल्कुल ही नहीं। हालांकि मैं सेंटर पे ही यहाँ पे मैं इन किया हूँ। आप सोचेंगे कि यहाँ से मैं दूसरे जगह पे करूँगा तो शायद उसमें चलेगा। देखिए सेंटर में इन किया हूँ तो यहाँ सेंटर पे चलना चाहिए, लेकिन नहीं चल रहा है, दूसरा चल रहा है। मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। यहाँ पे क्या लिखा है आप देख लीजिए, RL लिखा है, यानी कि राइट लेफ्ट है। R चैनल जो मेरा है लेफ्ट साइड का है वो, तो मैं यहाँ पर RL पे ही लगाऊँगा। देखिए चल रहा है, इसमें नहीं आ रहा है। अब तो आपको भरोसा हो गया होगा, ऐसा नहीं कि आप इसमें नहीं लगाए। देखिए सभी चल रहा है। यहाँ पे देखिए बहुत साउंड कम है। कस्टमर का जो रिक्वायरमेंट है वो सही है कि यहाँ पे साउंड कम आ रहा है, यहाँ पे ज़्यादा है और यहाँ पे बिल्कुल ही नहीं है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लगे रहने देता हूँ और इसको मैं आपको भरोसे के लिए मैं सभी में लगाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे भी इन किया, ये देखिए ऊपर वाले में, फिर यहाँ पर इसमें भी लगा के देखा। ठीक है, यहाँ पर देखता हूँ, इसमें भी देखा और यहाँ पर देखा, इसमें भी देखा और यहाँ पे भी लगाया। सब में मैंने चेक कर लिया, सब ऊपर पे भी नहीं आ रहा है, सब ऊपर है तो सब ऊपर पे डायरेक्ट आ रहा है। ठीक है, और बाकी किसी में नहीं आ रहा है। ये सिर्फ एक जो है चैनल नहीं आ रहा है। नहीं आ रहा है मतलब क्या है, इसमें एक IC का डिस्टर्ब होगा। और देख सकते हो दोस्तों IC का डिस्टर्ब होने के बाद में हमिंग आता है होम थिएटर में, पर यहाँ पर कोई हमिंग कहीं से भी नहीं है। आप बिल्कुल आप लाइव देखें हैं, देखिए यहाँ पर साउंड बहुत कम आ रहा है। मतलब इसी IC से ये भी चल रहे हैं, लेकिन यहाँ तक कनेक्शन या तो इसका कुछ टूटा फूटा होगा या फिर कुछ भी जो भी होगा, इसका जो भी प्रॉब्लम होगा मैं फाइंड करने का कोशिश करूंगा अगले वीडियो में, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, हमारे चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और सीखना चाहते हैं इसके बारे में पूरा जानकारी आपको चाहिए तो हमारे चैनल से बने रहना होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपसे विदा लेना चाहूँगा। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।